रियल टाइम 5-6 हज़ार से खराब है। 50,000 रियल टाइम पर टिकट महीना चल रही है ऐसे का। 5,200 है अभी। चलना थोड़ा निकलो दफ हवे ना 10 बार पचेरी ना हो दिन के ये पैंट के उहुल फुला के रहे हो नीचे कभी याद है। अरे पूरा ये याददाश्त जो है ना कमजोर होता बेटा ही में। ये महीना लगातार में ड्यूटी करें पता है। परमानेंट मुलाज 5 महीना हो गए कंटिन्यू। और मोर सब्सक्राइबर कितना रही पता है 46 सब्सक्राइबर नहीं जब पता। और 20 हो 1300 10,000 हो के बाद मोर स्टेटस डालू ना। हाँ वोट डालू स्टेटस। तोर ज़्यादा खाते नींद तो पूरा ले थक गए। कौन है हाँ वही जब पकड़ के ला ले तो मैदान। ज़्यादा नहीं है उम्र बढ़े इनका उम्र 16 साल के है।